अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, एक बार फिर अपनी वीडियो को यूट्यूब चैनल पर अपलोड करने जा रहा हूँ। सो गाइस, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखो। ये वीडियो में बहुत इम्पोर्टेंट बातें बताने वाला हूँ। गाड़ी बहुत मिसिंग कर रही है, गाड़ी में वाइब्रेट हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट होने के बाद बहुत मिसिंग कर रही है, वाइब्रेट हो रहा है, गाड़ी वाले बहुत परेशान है। तो मैं अभी इसका फ़ॉल्ट कोड आपको दिखाऊंगा, क्या फ़ॉल्ट हो रहा है। अगर वाइब्रेट कोई भी गाड़ी हो, कैसी भी हो, अगर वाइब्रेट कर रही है तो उसका बहुत आसान तरीका, बहुत सिंपल तरीका रहेगा आपको चेक करने का, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, आप ये वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें और देखने के बाद लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन प्रेस करें, ताकि मैं इस तरह की टेक्निकल वीडियो अपलोड करता रहूं और आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों देखो, अभी मैं स्कैनिंग कर रहा हूं और जो स्कैनिंग करने के बाद जो फॉल्ट आएगा तो उसको क्लियर करने के बाद एक बार फिर से स्टार्ट करेंगे, देखेंगे कि क्या फ़ॉल्ट आ रहा है। तो उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि गाड़ी में अगर कोई भी गाड़ी हो, कैसी भी हो, कोई भी कंपनी की हो, छोटी हो, जैसे लग्जरी गाड़ी, ऑडी, मर्सिडीज़, ये जैगुआर रहती है, सब गाड़ी को भी ऐसे ही किया जाता है। फ्रेंड्स, अभी मेरे पास आई है इस वक्त विंटो वॉक्सवैगन की गाड़ी। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें और देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और बताएं कि वीडियो कैसी लगी है आपको। देखिए, अभी स्कैनिंग कर दिया और रीड किया, रीड करने के बाद इसमें सब बहुत सारा फॉल्ट आ रहा है। ग्लू प्लग, कंट्रोल मॉड्यूल, 2 PCM, कम्युनिकेशन सर्किट, परफॉर्मेंस, सिलेंडर 2 का आ रहा है, सिलेंडर 2 इंजेक्टर सर्किट, मतलब कि ये 2 नंबर सिलेंडर का आ रहा है तो इंजेक्टर। तो मैं अभी आपको बताऊंगा इसमें है क्या प्रॉब्लम। अभी तो बहुत सारा फॉल्ट आ रहा है, अभी इसको मैं क्लियर करने वाला हूँ। क्लियर करने के बाद ही मालूम पड़ेगा कि इसमें क्या फ़ॉल्ट है और क्या फ़ॉल्ट नहीं है। और बहुत सारे ऐसे होते हैं कि गाड़ी में फ़ॉल्ट आ जाता है जो हम स्कैनिंग नहीं करते हैं, और जब बाद में स्कैनिंग कराते तो वो फ़ॉल्ट आता रहता है। तो उसको एरर करने के बाद वो फ़ॉल्ट चला जाता है और जो फ़ॉल्ट गाड़ी में रहता है वो बाकी रहता है। तो उसको हमको काम करना होगा, काम करने के बाद वो फ़ॉल्ट कोड जाता है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं इसको फिर से रीड कर रहा हूँ, देखता हूँ कि क्या है, अभी वही फ़ॉल्ट आ रहा है कि नहीं है। देखो, अभी फिर वही फ़ॉल्ट आया। तो मैं अभी आपको बताऊंगा बहुत सिंपल तरीका। अभी मैं इसको क्लियर कर दिया, यानी एरर कर दिया, जो भी फ़ॉल्ट रहेगा क्लियर हो जाएगा। तो अभी इसमें देखेंगे कि कौन सा फ़ॉल्ट बाकी रहता है। तो इस वक्त अभी देखो, कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट, मतलब इंतज़ार करो, इसमें कि क्या बता रहा है। अभी नो फॉल्ट कोड, अभी इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है गाड़ी में। अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँगा, फिर से स्टार्ट करने के बाद देखूँगा कि क्या फ़ॉल्ट आता है। अभी देखो, फिर से रीड किया, तो रीड करने के बाद जो भी फॉल्ट रहता है गाड़ी में ये स्कैनर पर शो हो जाएगा। हर हर तरह से कोई भी फॉल्ट रहे गाड़ी के अंदर, कैसा भी रहे, वो स्कैनर में शो हो जाएगा। तो इसके बाद मैं अभी आपको बताऊंगा कि इसमें है क्या फ़ॉल्ट। आगे चलते रहें। देखो, अभी 2 नंबर सिलेंडर का दिखा रहा तो दिखा रहा था। तो अभी मैं आपको ले चलता हूँ बाहर गाड़ी के ये देखो, अभी मैं आ गया बोनट की तरफ, बोनट खोला हूँ। बोनट खोलने के बाद ये देखो, अभी 1 मिनट, अभी देखो कवर निकालने के बाद इसके अंदर कवर के नीचे इंजेक्टर लगा रहता है। जो फ्यूल पंप से फ्यूल आता है, तो फ्यूल पंप से आने के बाद इंजेक्टर में वो इंजेक्टर जो रहता है फायर करता है। अगर कोई इंजेक्टर ख़राब हो जाता है तो उसकी वजह से हमारी गाड़ी बहुत मिसिंग करती है, बहुत वाइब्रेट करती है, गाड़ी बहुत जल्दी बंद पड़ती है रनिंग में। देखो, 2 नंबर यही है ये 2 नंबर है, यही ख़राब है हमारा प्लग। अभी मैं इसको चेंज करने वाला हूँ मार्केट से लाकर दूसरा। तो फिर से देखो, अभी स्कैनिंग किया, इंजन में गया, इंजन में देखो एक फॉल्ट दिखा रहा है। फिर वही जो अभी बताया था, 2 नंबर इंजेक्टर का, सिलेंडर 1, सिलेंडर 2, यानी 2 नंबर का, तो वही दिखाएगा। अभी रीड किया इसको। अभी स्कैनर में जो भी फॉल्ट रहेगा वो स्कैनर में शो हरगिज़ करेगा, कैसा भी फॉल्ट रहे वो स्कैनर में शो करना ही करना है। तो दोस्तों, अभी देखो स्कैनर में शो कर दिया सिलेंडर 2 इंजेक्टर सर्किट, यानी 2 नंबर इंजेक्टर ख़राब है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, और ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप बताइए कि वीडियो कैसी लगी है आपको। और मैं इस तरह की टेक्निकल वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। दोस्तों, अगर आपको कोई भी किसी भी तरह का सवाल सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं, मैं बताऊंगा, आपकी पूरी हेल्प करूंगा। दोस्तों, ये वीडियो देखने का आपको बहुत बहुत शुक्रिया। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारी इस वीडियो को लाइक भी करो, शेयर करो।